हेलो फ्रेंड्स, मैं मुकेश। फ्रेंड्स, ये गाड़ी i10 है। ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, तो इसको हमने चेक करा। इसके स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा, पल्स नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, इसका हम अब टाइमिंग खोलने जा रहे हैं, जिसके अंदर के क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर होता है, वो सेंसर हमें चेंज करना है फ्रेंड्स। उसके बाद क्या रिपोर्ट है। कपड़ा दियो। तो फ्रेंड्स, ये अभी पुराना सेंसर है, इसको हमने अभी चेंज नहीं किया है। इस पर डस्ट बहुत ज़्यादा थी, तो इसको हमने साफ़ करके ये आगे से हमने साफ़ कर दिया है। अब इसको देखते हैं, लगा के चेक करते हैं कि गाड़ी क्या बोलती है। इसके बोल्ट मिला देना, ऐसे ही ऐसे बोल्ट मिला दो क्रैंक का। ये ले, एक निकाल, तार निकाल, एक नंबर की पेच कर लगा, और यहाँ अर्थ पे रखा। संजय सेल्फ मारना। अरे अरे ऐसे ही लगेगा, अर्थ पे लगा इसको, खाली इसी में टच करके अर्थ से दूर रख। नीचे बोल्ट पे स्पार्किंग देखनी है। हाँ, एक मिनट। हाँ, करना। हाँ, तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं स्पार्किंग, इसमें करंट आ चुका है, गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। तो ये जो प्रॉब्लम थी, क्रैंक सेंसर की प्रॉब्लम थी। बंद करो, क्रैंक सेंसर की प्रॉब्लम थी। चाबी बंद कर दो। तो अगर डस्ट साफ़ करने से नहीं स्टार्ट होती, तो फिर मैं इसको चेंज करता।